बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप सब कैसे, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोग के लिए बीफ पुलाव की बहुत ही आसान सी रेसिपी लाई हुई। मिनटों में बनने वाली बीफ पुलाव की रेसिपी आपको ये कोई भी नहीं बताएगा आज जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो आज की रेसिपी बिल्कुल भी नहीं स्किप करनी। तो आज हम बना रहे हैं बीफ पुलाव। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। तो सबसे पहले हमने ले लिया है बीफ का गोश्त। इसमें हमने पानी डाल दिया था, पानी डाल के धो के रख लिया। तो इसमें साबुत धनिया एक खाने का चमचा हमने इसमें शामिल कर दी सौंफ, और इसके बाद इसमें शामिल करेंगे हम तेज़ पत्ता। तो इसमें अब हम तेज़ पत्ता इसमें शामिल कर देते हैं। बहुत सिंपल, पोटली बनाने की भी जो है झंझट नहीं है, ना ही आपको पोटली बनाना है। बस फटाफट से आपने यखनी तैयार करनी है और पुलाव बनाना है। पुलाव भी इतना शानदार और खुशबूदार बनेगा ना आज का पुलाव कि यकीन जाने, अगर आप मेहमानों की अगर आपने दावत करी है तो मेहमान भी आपसे रेसिपी पूछेंगे कि आपने किस तरह बनाया। बहुत ही कमाल का बनने वाला है। तो इसमें साबुत धनिया, सौंफ और तेज़ पत्ता हमने शामिल कर दिया। एक जो है मीडियम साइज़ की प्याज, जिसको मैंने ऐसे ही रफली कट कर लिया था, ठीक है, मोटा मोटा सा। तो बस ये भी इसमें शामिल कर दी। प्याज भी इसमें चली गई। अब इसमें शामिल करेंगे हम जो है नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से। अभी मैंने तकरीबन एक खाने का चमचा भी इसमें शामिल करा है। बाद में जब हम इसमें चावल ऐड करेंगे देखेंगे कम लगेगा तो दोबारा डाल लेंगे। अच्छा, पुलाव के लिए ख़ास गोश्त होता है, थोड़ा सा जो है ना रिवाज लगा हुआ, मैंने वो वाला गोश्त लिया क्योंकि उस गोश्त का जो पुलाव बनता है ना बहुत ही कमाल का बनता है। तो मैंने जो है ना गोश्त बीफ का वो लिया जिसमें रिवाज लगा हुआ है, ठीक है। अब इसमें पानी मुझे थोड़ा कम लग रहा था तो पानी मैंने इसमें और शामिल कर दिया। तेज़ चूल्हा कर दिया। हम इसको जैसे ही पकना शुरू होगा फिर हम इसको कवर करके पकाएंगे इतनी देर तक जब तक कि जो गोश्त है ना हमारा ये अच्छा सा गल नहीं जाता। सेम इसी रेसिपी से आप मटन में भी बना सकते हैं, ठीक है। देखिए ये पकना शुरू हो गया। बस इसको कवर करके इतनी देर पकाते हैं जब तक कि गोश्त अच्छा सा गल नहीं जाता। तो चले चेक कर लेते हैं। पकते हुए टाइम हो गया था। गोश्त जो है माशाल्लाह बहुत अच्छा सा गल चुका है। बीच में भी मैंने इसको चेक करती रही हूँ। तो बस अब हमने क्या करना है, गोश्त भी गल गया, इसको हम साइड कर देते हैं। इसका मसाला हम रेडी कर लेते हैं। तो बस जो है गोश्त को गलने में टाइम लगता है जितनी देर में हम, बस तो सारा टाइम जो है ना गोश्त को गलने में लगता है, पकने में इतना टाइम नहीं लगता। पुलाव फटाफट से रेडी हो जाता है। तो दूसरी पतीली हमने लिए, उसमें हमने ऑयल लिया। ऑयल अच्छा सा गर्म हो गया तो मैंने 2 मीडियम साइज़ की प्याज, जिसको मैंने बारीक बारीक स्लाइस कर लिया था, वो शामिल कर दी। अच्छा, प्याज को अच्छा सा गोल्डन सा कलर आने तक हमने इसको फ्राई करना है, ठीक है। हल्का सा गोल्डन सा कलर आ जाएगा, हमने उसको इतनी देर फ्राई करने। बहुत ही खुशबूदार और हमारा जो है ना पुलाव ये रेडी हो रहा है। और ये देखिए माशाल्लाह प्याज भी हमारी हो चुकी है रेडी, बस अच्छा सा कलर आ चुका है। तो बस अब हमने क्या करना है, यखनी में से जो हमने बोटियाँ जो है ना वो निकाल के इसमें डालना है, ठीक है। अभी यखनी नहीं डालना, सिर्फ और सिर्फ अभी बोटियाँ निकाल ली हमने यखनी की, और बस वो हमने इसमें शामिल कर दी, वो इसमें चली गई। और इसी के साथ ही अब इसमें शामिल कर देंगे हम अदरक लहसुन। अदरक लहसुन भी डाल देते हैं। तो इसमें जो है 2 खाने के चमचे भर भर के मैं शामिल कर दूंगी इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट। ये भी चला गया। ये देखिए ये भी हमने डाल दिया। अब टमाटर भी हम इसमें शामिल करेंगे। टमाटर की जगह आप जो है इसमें दही भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमें टमाटर डाल लेंगे, ठीक है। तो टमाटर मैंने लिए 2 बड़े साइज़ के, ये शामिल कर दिए। 6 से 7 हरी मिर्चें, जिसको मैंने चॉपर में चॉप करा है, वो भी मैंने इसमें शामिल कर दी। हरी मिर्चें चॉप करके डाली हैं। टमाटर, हरी मिर्ची, अदरक लहसुन। अब एक साशे में शामिल करूँगी शान मसाले का। जो पुलाव मसाला होता है उसका भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है और खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। तो एक साशे मैंने इसमें वो डाला है। बस मसाले अब इसमें तकरीबन सारे चले गए। थोड़ी देर हम इसकी भुनाई करेंगे। फिर भुनाई करने के बाद वो यखनी जो हमने निकाल के और छान के रख लिए, फिर वो हम ऐड करेंगे, ठीक है। अदरक लहसुन, टमाटर, जो है मसाला, हरी मिर्चें, ये सब डाल के हमने थोड़ी देर इसकी अच्छी सी भुनाई करी जब तक कि टमाटर थोड़े से हमारे सॉफ्ट नहीं हो गए। अब इसमें जो यखनी हमने निकाल ली थी, छान के रख ली थी, बस जो बोटियों की यखनी थी जो हमने पहले से चढ़ाई थी, तो वह बस इसमें वो जो हमने छान ली थी, छान के उसका साबुत धनिया, सौंफ वगैरह सब अलग कर दिया। बस अब वो जो है ना यखनी हम इसमें डालेंगे। देखें टमाटर हमारे थोड़े सॉफ्ट हो गए और थोड़ी देर हमने इसकी भुनाई कर ली। भुनाई के बाद अब हम इसमें जो है यखनी डाल देते हैं। तो ये सारी यखनी जो है अब हम इसमें डाल देते हैं। और यखनी के अलावा भी इसमें पानी डलेगा, क्योंकि चावल हम जब डालेंगे इस यखनी के पानी में जो है चावल नहीं गलेंगे, तो
पानी थोड़ा सा हमने इसको ऊपर से और डालना पड़ेगा इसमें, ठीक है। तो ये देखिए सारी यखनी चली गई। अब अगर नमक आपको कम या ज़्यादा इसमें लग रहा है तो आप जो है ना ऊपर से थोड़ा सा और ऐड कर लिएगा, लेकिन मैं अभी तक नहीं डाली। अभी मैं जब इसमें चावल डालूँगी उसके बाद हम नमक चेक करेंगे, अगर कम होगा तो फिर हम इसमें शामिल करेंगे, ठीक है। तो बस यखनी हमने डाल दी, डाल के अच्छी से हमने इसको मिला लिया। और चावल बासमती चावल मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, वो पहले से मैंने भिगो के रख दिए थे। तो बस अब हम इसमें चावल डालेंगे। है ना कितनी आसान सी रेसिपी, देखिए बहुत अच्छी सी यखनी डाल के हमने थोड़ी देर इसको अच्छा तेज़ आंच पे पका लिया। अब इसमें चावल ऐड करेंगे। कितनी मिनटों में बन रहा है हमारा ये जो है यखनी पुलाव, बहुत ही मज़ेदार और खुशबूदार सा। तो आज की रेसिपी बहुत ही कमाल की, मिनटों में बनने वाला, बहुत ही झटपट सा यखनी पुलाव की आज मैंने रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करी है। तो मेरे कहने से एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, इंशाल्लाह ताला आप लोगों को पसंद आएगा। तो चूल्हा तेज़ कर देते हैं। देखिए पकते हुए इसको टाइम हो गया, तो थोड़ा सा पानी रह गया, बस इसको हमने कवर कर देते हैं दम वाली आंच पे, ठीक है। तो चलिए चेक कर लेते हैं। माशाल्लाह पुलाव जो है ना हमारा रेडी हो चुका है। बस इसको डिश आउट कर लेते हैं। और इसी के साथ ही मेरे चैनल पे नए तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएगा कि आज की बीफ पुलाव की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। और रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करना नहीं भूलिएगा। बहुत ही कमाल का मिनटों में बनने वाली बीफ पुलाव की रेसिपी आज मैंने आप लोगों के साथ शेयर करी है, जो आपको कोई नहीं बताएगा, वो मैंने आज रेसिपी शेयर करी है। इंशाल्लाह ताला कल फिर हाजिर होंगी एक और रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।